आज मेरा गांव में 1 बीघा पूरा खेत बंदी का जोता गया। किसानों ने लास्ट में उसको जुटा दिया। रेट डाउन होने के कारण मार्केट में बारिश होने के कारण सारा बंदी खराब हो रहा था। आप लोग देख सकते हैं इस पूरा का पूरा वीडियो, जो बंदी का पूरा खेत का वीडियो जोतते हुए किसान लास्ट में मजबूरी के कारण खेत जोतवाने के हालत में आ गया और वह पूरा खेत का पूरा बंदी जोता दिया। जो जोतते हुए देख सकते हैं ट्रैक्टर से पूरा बंदी का नुकसान हुआ। उसमें 40 से 50 रुपया पूंजी लगा हुआ था। 1 से 1.5 बीघा खेत था। लमसम बंदी 2-2 करी का था। आप लोग देख सकते हैं इसमें किसान का बहुत नुकसान हुआ है। इसका सोच नहीं सकते हैं जितना नुकसान हुआ, बहुत ज़्यादा नुकसान गया और 1.5 से 2 लाख का नुकसान था। होता इसका इनकम होता तो बंदी पूरा